और ये ब्लैक ट्राइंगल्स हैं, ये ब्लैक ट्राइंगल्स, ब्लैक रूफ, और ये छोटे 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 से ट्राइंगल्स हैं, आपको दिख रहे होंगे। ओके जी जी। और ये वाइट वो है बार है जो टूट चुका है, इट्स ओके नो प्रॉब्लम। ये ब्लैक क्यूब है, इसे हम वहाँ रख लेते हैं। ये भी ब्लैक है। और ये उन्होंने छोटा सा एग्जाम्पल भेजा था, पंजाब मिट्टी बिस्किट, जो कि पूरा टूट चुका है, एक्चुअली बहुत दूर से आया इसलिए। ओके, ये भी ब्लैक क्यूब है। ये सिर्फ एक वाइट उन्होंने अपने सैंपल के तौर पे भेजा था। ये भी ब्लैक क्यूब है। ये मे बी शेल स्टोन है, बस या